pero sabemos. Chennai, I'm coming, Chennai. So guys, within a minute we'll be in Chennai Central Station. So चलिए शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के. So be with me till the end. ओए होए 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 होए, क्या सीन है भाई. बारिश की वजह से इंटायर तमिलनाडु इट्स इन फ्लड नाउ. वाओ, इट्स माय बैड लक. लेकिन कोई नहीं, विल एंजॉय आवर जर्नी. लेट्स गेट स्टार्टेड. चलिए. लेकिन क्या भर गया है यार पानी. सो वी आर इन चेन्नई सेंट्रल स्टेशन. बारिश देखिए क्या हालत हो गया है. हे बाबा, एक और झकास चीज दिखाओ क्या? हाँ? तेरा नाम है साजा, हो कि तेरा नाम है साजा, मन मेरी आने पाचा, बस नाम तेरा हो. पहले इस्तेमाल करे फिर विश्वास करे. ओके गाइस, आपको मज़ा नहीं आ रहा है अभी फ़िलहाल, क्योंकि ये बस शुरुआत है. लेकिन आगे आगे देखो होता है क्या क्या नज़ारे दिखाऊंगा ना मैं आपको. क्या नज़ारे दिखाऊंगा ना मैं आपको कि आप खुद कमेंट करके बताओगे कि वाह मज़ा आया. सो प्लीज़ बने रहिए मेरे साथ. आपको बहुत चीज़ दिखाना है अभी. तो बस ये तो बस शुरुआत है. चलिए आगे बढ़ते हैं. तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबको बता देना चाह रहा हूँ कि प्लीज़ कुछ भी हो जाए, लाइक शेयर सब्सक्राइब होना चाहिए. क्योंकि मेरे को 2000 सब्सक्राइबर्स चाहिए. मेरे को कुछ भी हो जाए 2000 सब्सक्राइबर्स चाहिए यार. इट्स अराउंड 1.5. तो मेरे को 500 से 600 सब्सक्राइबर्स इसी वीडियो से चाहिए. तो प्लीज़ कर देना अगर आप देख रहे हो तो वीडियो बस चली रही. देखा बारिश देखा आपको. आई मीन रोड देखा क्या हालत है रोड की. वाह, मारो मुझे मारो. ओ भाई मारो. नहीं मुझे मत मारो. मुझे इस पानी में मुझे मार ही डालो यार. देखो आंटी किस तरह से चल रही है यार. सो हम लोग अभी जा रहे हैं मरीना बीच. देखते हैं अगर हम लोग अंदर घुस पाते हैं या नहीं, क्योंकि खबर सुनने में आई थी कि साइक्लोन आने वाला है, इसलिए सब कुछ बंद कर दिया गया है. सो अंदर घुसने देगा या नहीं देगा वो तो आगे जाके देखेगा. चलो चलते हैं हम लोग. चेपक स्टेडियम. दिस इज़ द स्टेडियम वेयर धोनी MS धोनी ने छक्के पे छक्के दिए थे. सो दिस इज़ चेपक स्टेडियम. इट इज़ इंटरनेशनल चेपक स्टेडियम. ओके, सो नॉट दिस. सो चलिए. वो JCB. एक ज़माना था जब JCB वायरल हुआ करता था. लेकिन अभी कुछ भी करो, तुम कितनी भी गांड मरा लो, लेकिन तुम्हें कोई वायरल नहीं करेगा, क्योंकि ये ज़माना बहुत ख़राब है. यहाँ पे जो दिखता है वो बिकता है, जो नहीं दिखता है वो धड़ाधड़ बिकता है. So clean, na? I mean, ये भी पक्का ब्रिटिश ने बनाया होगा ना पार्टनर. लग रहा है वो भी मस्त है ना. वो भी मस्त है ना. हाँ, दिस इज चेन्नई. तो क्लीन यार बाप बिना यार. ट्रिम्प ऑफ लेबर स्टैचू. क्या स्टैचू है यार. दिस इज़ फ्रॉम द ब्रिटिश टाइम. ओके, सो हम लोग ने पूछताछ किए थे, लेकिन अंदर घुसने नहीं दे रहे यार. क्यों इतना दूर से आए थे मरीना बीच देखने, लेकिन नहीं, अंदर घुसने नहीं दे रहे हम लोगों को. वाई? वी वांट आंसर, वी वांट जस्टिस. अंदर घुसने नहीं दे रहे यार. क्या करें अभी. चलिए बाहर का नज़ारा देख के वापस घूमते हैं. आंटी हिंदी आता. होए क्या पेड़ है, क्या फल है, लेकिन खा नहीं सकते, अंदर जा नहीं सकते. लेकिन क्या करें अभी. चलिए स्लो मोशन में एक दो वीडियो देख लीजिए. Dreaming about the things that we could be.
But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. आवाज़ की तेरी मौत से लगाएंगे तेरी। Wow, see yaar, so beautiful. Oh my god. This is Chennai. मैंने आप सब लोगों को पहले ही बता दिया था कि आपको क्या सीन दिखाऊंगा, क्या व्यू दिखाऊंगा, कि आप कमेंट करके बताओगे कि या क्या सीन था, क्या व्यू था, मज़ा आया। सो आपके लिए ये रहा व्यू, ये रहा। इट्स ब्यूटीफुल ना, इट्स टू ब्यूटीफुल यार। और अगर आप पास से देखते ना मज़ा आ जाता आपको। अंदर मरीना बीच तो घुसने नहीं दिया, लेकिन फिर भी कुछ व्यू वो आ रहा है ना आपको, थोड़ा वो मरीना बीच है और ये एक रिवर है और ये मैं हूँ और मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ व्यू। मज़ा आया। कमेंट करो और तो मज़ा आया तो कमेंट करना प्लीज़, ओके। अरे सब्सक्राइब भी कर देना। दोस्तों कभी टाइम मिले तो प्लान बना के आ जाओ यार घूमने, क्या मस्त जगह है, आपको मज़ा आ जाएगा, कसम से बोल रहा हूँ। आप कमेंट करो प्लीज़, कमेंट करके बताओ कैसा लगा आपको। सो चलिए आगे बढ़ते हैं। One good thing about Chennai is we three don't know each other, but still we are friends. Yeah. Yeah. He said like no, it's full. No, they won't need this one. Dog and dog. Yeah, they used to have, but no. I'm complete half Brahmin, like my mom and dad, na? Something. Parents stay in Nagaland or? They are in this one, Siliguri now. West Bengal. It's good, na? Come, you go that side. Na? The view will be good. Straight. Central. उधर हाँ ऐसी इसीलिए बना रहा हूँ। So meet my friends, none other than from straight outer Andhra Pradesh. What's your name, bro? So his good name is Afsraf. So आज सुबह ही रेलवे स्टेशन पे मिले थे और देखो मजे की बात ये कि हम फ्रेंड्स हैं अभी। सो वी गोना मिस दिस मोमेंट आफ्टर वी डिपार्ट। सो हम तीनों में कोइंसिडेंस ये था कि हम तीनों बस एक ही चीज़ के लिए आए थे, इतने दूर से कि हम तीनों एग्ज़ाम देने के लिए आए थे। आंध्र प्रदेश से दोनों, और मैं बेंगलोर से एग्ज़ाम देने आए थे। सो मीट माई अनदर ब्रदर फ्रॉम दी अनदर मदर। सो व्हाट्स योर नेम ब्रो? सो कुमार सुन, लाइक एक सवाल था। सो तितर के आगे तितर पीछे तितर, बोलो कितने तितर? 2? नहीं, गलत है। ये बंदा सही है यार, ये बंदा बहुत फ़नी है यार। से हाय। हाँ गुड। चलो थैंक यू। जा उतर जा। ओए कहाँ है उतर जा। आ जा।
ओए सी यार ब्रो, नहीं छोड़ रहा है। आजा आजा, तेरा कोई चाहिए ना मोच होता ए सी यार, चढ़ी गया यार ऊपर। अरे यार पीछे लग गया यार तू तो। छोड़ यार, मेरे को बहुत दूर जाना है, मैं नहीं ले जा सकता तेरे को। हमको चूतिया बना रहा है यार। A few moments later. सबको एक अच्छी चीज़ बताऊं, चेन्नई पे हूँ, लड़की तो मिली नहीं, लेकिन फिर भी पता नहीं यार, कुत्ता पीछे लग गया यार। क्या इतना बुरा हूँ मैं मानो, क्या इतना बुरा। Jesus Christ. So the holy fire, it's built from the British time, okay? पुराने ज़माने का है वो। So अभी वीडियो के एंड पे आ रहे हैं हम लोग, बस अभी 2 ही मिनट बचा हुआ है। So आप सब लोगों से कुछ शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहले आई एम सो सॉरी, मुझे माफ़ कीजिएगा, क्योंकि वीडियो क्वालिटी कुछ खास नहीं है और साउंड क्वालिटी भी कुछ खास तो है नहीं, लेकिन फिर भी आई ट्राइड माई बेस्ट टू एंटरटेन यू ऑल। सो लाइक कुछ खास नहीं था, बस कुछ काम था मेरे लिए, कुछ काम के लिए गया था चेन्नई। सो आप सब प्रे कीजिएगा कि मेरा जो काम था वो सफल हो जाए। सो और जो मेरे ऑडियंस है 1.5K, सो मेरे लिए तो बहुत व्हाट ए व्यू। आप सब लोगों को मज़ा आया होगा। आपको पता है ये जो पोचिंकी है ना, नहीं नॉट पोचिंकी, एक्चुअली जॉर्जपुल है ना पबजी में, उससे पहले जो माउंटेन्स आते हैं, मेरे को वो माउंटेन्स वाला सीन दिखाई दिया यार इसमें, कसम से बोल रहा हूँ। क्या सीन है भाई, क्या सीन है, मज़ा आ गया कसम से बोल रहा हूँ। और माउंटेन्स तो एंडलेस है यार, ख़त्म ही नहीं हो रहे। आप देखो यार वीडियो में देखो। सो मेरे जो ऑडियंस है 1.5K, सो वो भी कुछ कम नहीं है मेरे लिए, बहुत ज़्यादा, मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा है। I'm पर्सनली सेइंग लाइक मेरे लिए बहुत ज़्यादा है। सो उनके लिए कुछ हो जाए सोच के मैंने ये बनाया था, कुछ शॉर्ट्स वगैरह लिया था। सो वीडियो क्वालिटी थोड़ा कम है, साउंड क्वालिटी भी थोड़ा कम है, लेकिन फिर भी आई ट्राइड माई बेस्ट। सो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरे को 2K सब्सक्राइबर्स चाहिए विदिन इस वीडियो के दौरान। मेरे को फ्रॉम दिस वीडियो के आई नीड 2K सब्सक्राइबर्स, आई नीड टू रीच 2K बाई एनी मीन्स। सो प्लीज़ आप लोग मेरे को हेल्प कीजिएगा, प्लीज़ हेल्प मी आउट टू रीच 2K सब्सक्राइबर्स सुन। आई होप यू गाइज enjoying a lot at home ना, आप सब घर पे मौज ले रहे हो घर वाले के साथ। आप सब लोगों का दिवाली, दुर्गा पूजा, जो भी फेस्टिवल था अच्छे से गया होगा, और अभी जो क्रिसमस आ रहा है वो भी अच्छे से जाएगा इंशाल्लाह।